हाथ क्यों लगा रहा है? हाथ ना लगाया है भाई, ये कुत्ता नहीं दिया कैसे वाला कुत्ता नहीं दिया, पहले ये लगा देना, ठीक है। हाँ वहीं पे लगाओ, हाथ बस ना घुसे रहे, लंबा लंबा लगाओ पर्दा सोई, इसमें भी लगा दीजिए थोड़ा सा, यही वाला चैनल लगाइए, बस हो गया। एक चूस तक लगाइए, इस तरह लगाओ भैया, लगा दो। चैनल है ना, हो गया। अब उस तरह भी रखो जाओ, चैनल लगाओ पहले, बस है। और आ जाएगा, हाँ आ जाएगा। यहाँ रुक जाओ, तुम्हारी ऐसे लंबा लंबा रखो और आगे करो चैनल, बस चला गया, हो गया। हाथ मत लगाना, कहीं चोट न लगे तो। चैनल वहाँ पे रखाएंगे, इसको लगा दो, सर के गाना जाएगा आराम से। एक मिनट फिर चैनल ना निकलेगा, चैनल आगे करो, वहीं पे करो आगे, हाँ यहीं पे लंबा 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 ऐसे, हाँ ये वाला नहीं ऐसा। चैनल निकाल दो ना इधर के, इधर का चैनल निकालना पड़ेगा। रस्सी लगाए, चैनल निकाल दे, हो जाएगा ना, छेल देंगे आ जाएगा, बढ़ जाएगा। निकाल तो इधर का निकाल, इधर वाला निकाल, निकाल दिया सर। हो गया, इधर से रॉड लगा के खेल दो ना, उठा के। पूरा रॉड लगाओ, रॉड पूरा नहीं लगाओ। रस्सी बांध के खींच लो, खींच ले, फिर रस्सी दब जाएगा। उठा लेंगे ना लगा के सर। है, हाँ भेजवा। एक ही खोल लो ना, वो कोई वेंडर नाटक करेगा बात। खींच लेना।
निकाल रस्सी भी निकाल लो। हाँ। खोल लो रस्सी। आता गाड़ी में तेल निकालो, मदरबोर्ड खोलो।